Okay, let's start. So next topic is generate multiple solution. Okay, generate multiple solution. Okay. So here we go. Introduction. Innovation is design dependent on successful concept generation. The idealization state of design is intended to produce multiple varied concepts from which to develop and choose. Often, instruction on idea generation method is not often in engineering classes. However, when taught, it is commonly through techniques like brainstorming, which lack specific way to generate design. Further, existing ideation strategies are not based on evidence from designers or rigorous testing through empirical studies. This is creation phase of the design process, where several ideas or concepts are generated. It is the divergent phase, where many possibilities are considered without too much judgment. For a typical design process project, at least three conceptual design alternatives should be generated. These concepts should be well documented using sketches and descriptions. There is no formula or set of rules to generate ideas out of thin air, rather a set of practical strategies to help designers to enhance their inherent creativity and to facilitate the generation of new ideas. Okay, इंट्रोडक्शन में बस यही बोला गया है कि हमें जनरली इंजीनियरिंग में ये आइडियाज़ कैसे डेवलप करना है वो हमें नहीं सिखाया जाता है और किसी चीज़ पे आइडियाज़ आते भी हैं तो काफ़ी अलग अलग पॉसिबिलिटीज़ के होते हैं। जनरली ये बेटर होता है कि तीन आइडियाज़ अपने इंटरलेट रखा जाए और उनमें से कोई एक चूज़ करके वर्क किया जाए। एंड जनरली बस हमें ब्रेन स्टॉर्मिंग टाइप की चीज़ें लाइक क्वेश्चंस करवा करवा के हमें उस चीज़ की प्रैक्टिस कराई जाती है। दैट्स इट, इंट्रोडक्शन के लिए यही है। इंजीनियर की पूरी किस टाइप के सोल्यूशन खोजता है, कितने सोल्यूशन खोजता है, ये सब इंजीनियर की क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है। एंड आइडियाज़ तो कभी भी आ सकता है और किस टाइप का आ सकता है वो डिपेंडेंट। इंट्रोडक्शन में कुछ ज़्यादा है नहीं लिखने के लिए, एक लाइन लिख लेता हूँ ये वाली की the ideation stage of design is intended to produce multiple solutions, varied concepts from which to develop and choose. भाई अभी वो कर रहा हूँ, बाद में आइयो। इंट्रोडक्शन टू क्रिएटिव थिंकिंग।
Society views of creativity has changed over time. During 19th century, creativity was seen as romantic and mysterious characteristics. Huh? Romantic. Society view of creativity has changed over time. During 19th century, creativity was seen as romantic, mysterious characteristics. Scholars believe creativity to be an unexplainable personal talent present at the birth of an artist. Okay, it was thought that creativity was unable to be thought, copied, or mimicked. Okay. Individual creativity was a kind of genius. Individual creativity was a kind of genius that was nurtured and developed in those with natural gifts. Okay. The rising population of scientific approach in 20th century changed the perspective of creativity. Okay. Creativity was measured and therefore controllable. That perspective grew into the progressive notion that creativity is teachable skill for individual and group. Creativity was a measure and therefore teachable skill. Today, managers recognize that the same kind of philosophical and psychologically based cognitive process that produce artist creativity are used in deliberating, reasoning about and development of solutions. Okay, so starting in 19th century mein kya hota tha ki as a creativity ko as a romantic mysterious character type dekha jata tha and something ki creativity kis ek natural talent hai ye kabhi कॉपीड नहीं की जा सकती, इसको सिखाया नहीं जा सकता, एक काइंड ऑफ और ये एक तरीके का जीनियसेस के पास होती है, बॉर्न जीनियस जिसके पास नेचर गिफ्ट होता है और उसमें नर्चर की जानी चाहिए. लेकिन जैसे जैसे 20th सेंचुरी आई वैसे वैसे लोगों का पर्सपेक्टिव चेंज होने लगा, चेंज हुआ. एक तरीके से इसको ये देखा जाने लगा कि हाँ ये कंट्रोलेबल है, क्रिएटिविटी को है और ह्यूमन में क्रिएटिविटी का कंट्रोल किया जा सकता है, ये इसको टीच किया जा सकता है, फॉर इंडिविजुअल और ग्रुप्स को टीच किया जा सकता है, साइकोलॉजिकली, फिजियोलॉजिकली, लॉजिकल होने लगा कि लाइक हम क्रिएटिविटी किसी में भी डेवलप कर सकते हैं, जस्ट इट्स लाइक नॉट समथिंग ऑफ बॉर्न टैलेंट. एंड उनकी क्रिएटिविटी एज अ डेवलपमेंट सोल्यूशन डेवलप करने के लिए की जा सकती है. जो बड़े बड़े मैनेजर्स होते हैं उन्हें रिकनाइज कर लिया था एंड वो अपने वर्कर्स में ये क्रिएटिविटी का प्रस्पेक्टिव लाने की कोशिश करने लगे. ओके, नथिंग टू राइट, इम्पोर्टेंट टू राइट. ओके, एक लिख लेता हूँ, एक लाइन याद है. अरे इम्पोर्टेंट लाइन थी, क्रिएटिविटी वॉज मेजरेबल. ओके, देयरफॉर कंट्रोलेबल. लेबल and is a teachable skill. For individual and group. ये काफ़ी अच्छी लाइन बोलते हैं कि क्रिएटिविटी बॉर्न नहीं होती है, इसको प्रोड्यूस किया जा सकता है. टैलेंट भी एक तरीके से स्ट्रॉन्ग विल का नतीजा होता है, स्ट्रॉन्ग विल और हार्ड वर्क का. एक बार टैलेंट डेवलप हो जाता है तो वो कितने भी आगे जा सकता है एज अ टैलेंट कंसीडर करना.
बॉन्ड टैलेंट कंसिडर करना सही नहीं होता है. टैलेंट इज अ स्किल डेवलप ड्यू टू हार्ड वर्क एंड स्ट्रॉन्ग विल. मॉडल्स ऑफ ब्रेन एंड क्रिएटिविटी. Unfortunately, it is not possible to examine and observe the steps that a creative person's brain follows while solving a problem or imagining a potential design. One can only study the result of the process and any commentary on how they developed. While technology is helping scientists to investigate the physical working of the brain, cognitive scientists are still at work on investigating the workings of human mind so that the best thinking skills and method of thoughts can be learned and thought for the benefits of all. Okay, like starting mein as a वैसे तो ब्रेन हमारा मतलब जीनियसिस का ब्रेन क्या सोचता है, कैसे सोचता है, किस पैटर्न में सोचता होगा, वो उसको अभी तक वो तो अभी भी राज बना हुआ है. एंड उस पर काफ़ी रिसर्च चल रही है और हमारे साइंटिस्ट काफ़ी वर्क कर रहे हैं ह्यूमन माइंड के कि किस तरीके से बेस्ट थिंकिंग स्किल्स लोगों में डेवलप किया जाए एंड उनको किसी से वो लर्निंग प्रोसेस की उनकी इन्हेंस कैसे की जाए. लर्निंग स्किल्स काफ़ी बेटर होती है, बेस्ट स्किल्स मान सकता हूँ. और जैसे जैसे लर्निंग स्किल्स इंसान की बढ़ सकती है वो कोई भी टैलेंट अचीव कर सकता है एज पर रिक्वायरमेंट. ओके, कॉग्निटिव साइकोलॉजी इज मोर स्पेशलाइज स्टडी ऑफ अकोस्टिक एंड यूज ऑफ नॉलेज बाय ह्यूमन इन देयर एक्टिविटी. ओके, एक टाइप का वर्ड है कॉग्निटिव साइकोलॉजी. The psychological aspect of human behavior must be considered in helping us to understand a person's thinking because cognitive processes are naturally influenced by an individual perspective and the representation of knowledge. Skills for developing creative thinking comes from science that study human thinking, action and behavior. It's like एक टाइप से cognitive psychology होती है जो कि स्किल्स पे काम कर रही होती है कि ह्यूमन किस तरीके से सोचेगा, उसे कॉरस्पॉन्डिंग क्या एक्शन लेगा एंड उसका बिहेवियर किस टाइप से होगा. तो साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट से ये क्रिएटिविटी को मेजर किया जा का एनालिसिस किया जाता है कि किस तरीके से लोग जो हम जिनको सो कॉल्ड जीनियस टैलेंट या नेचुरल गिफ्ट टैलेंट मानते हैं उनका ब्रेन मतलब किस थिंकिंग प्रोसेस के थ्रू जाता है, किस फ्रेमवर्क की थिंकिंग होती है, उनकी माइंड सेटअप कैसा होता है, तो उसको कॉप एज अ एनालिसिस करके सिखाने की कोशिश की जाती है जिससे दूसरे लोग जो अवेयर नहीं थे उस फ्रेमवर्क के उनको भी फ़ायदा हो सके एंड वो भी उनके लेवल पे आ पाए. इसमें भी ज़्यादा कुछ लिखने के लिए नहीं है, मैं डायरेक्टली ये लाइन ही लिख लेता हूँ. व्हाइल टेक्नोलॉजी इज हेल्पिंग scientist to investigate the physical working of brain, cognitive means brain से related something scientists are still at work on investigating the workings of human mind. I
अच्छा थॉट है कि जो सही सोच है एंड काफ़ी ऊंची स्तर के लोगों की थिंकिंग प्रोसेस को वो किया जाए एंड उसका एनालिसिस करके दूसरे के में भी वो थिंकिंग एबिलिटी डेवलप की जाए. ओके, फ्रॉड्स मॉडल ऑफ लेवल ऑफ माइंड. ओके, एक फ्रॉड साइंटिस्ट है, उसने तीन लेवल माइंड के को कैटेगराइज किया, एक कॉन्शियस माइंड, एक प्री कॉन्शियस माइंड एंड एक सबकॉन्शियस माइंड. साइकोलॉजिस्ट हैव डेवलप सेवरल मॉडल्स ऑफ हाउ द ब्रेन प्रोसेसेस इंफॉर्मेशन एंड क्रिएट्स थॉट्स. सिमन फ्रंट डेवलप अ टोपोग्राफिकल मॉडल ऑफ माइंड कंसिस्टिंग ऑफ थ्री लेवल्स. फर्स्ट इज सबकॉन्शियस माइंड, सेकेंड इज प्री कॉन्शियस माइंड एंड थर्ड इज सबकॉन्शियस माइंड. वॉट इज कॉन्शियस माइंड? देन द पार्ट ऑफ माइंड वेयर आर करेंट थिंकिंग एंड ऑब्जेक्ट ऑफ अटेंशन टेक प्लेस. यू कैन वर्बलाइज अबाउट योर कॉन्शियस एक्सपीरियंसेस एंड यू कैन थिंक अबाउट इट इन अ लॉजिकल फैशन. द कॉन्शियस माइंड हैज रिलेटिवली स्मॉल कैपेसिटी फॉर स्टोरेज ऑफ इंफॉर्मेशन इन इट्स टेम्पररी मेमोरी. ओके, दिस मेमोरी कैन बी कैरेक्टराइज एज इंटरमीडिएट मेमोरी लास्टिंग ओनली मिली सेकेंड्स एंड वर्किंग मेमोरी लास्टिंग अबाउट अ मिनट. ओके, एक कॉन्शियस माइंड क्या होता है कि एट अ सडन हम देख रहे होते हैं, लाइक क्या दोनों कॉन्शियस माइंड मतलब हम कभी बहुत सारी चीज़ें एक्शंस हो रहे हो होते हैं जो सोच समझ के कर रहे होते हैं, लाइक हमें उस वो चीज़ को करना रहता है और हम सोच के वो कर रहे होते हैं. और सोचने की कैपेबिलिटी में जनरली कॉन्शियस माइंड काफ़ी कम स्टोरेज कैपेसिटी लेता है मेमोरी के लिए, लाइक हम ज़्यादा उस पर फोकस नहीं कर रहे होते, हमें और कुछ चीज़ उठाना है तो हम ज़्यादा वो काम के बीच में जो भी इंफॉर्मेशन हमने गैदर की वो उसके लिए उसको स्टोर ज़्यादा नहीं कर रहे होते हैं. वो भी तीन टाइप की होती हैं वो मेमोरी जो फीड अप हो जाती हैं कॉन्शियस माइंड की एक्टिविटीज़ के कारण, लाइक इंटरमीडिएट मेमोरी लास्ट ओनली मिली सेकेंड एंड वर्किंग मेमोरी कुछ समय मीन्स एक से कुछ टाइम तक के लिए रहती है या फिर कुछ मिली सेकेंड के लिए हमने कुछ सोचना होता है करने के लिए, या फिर एक तरीके से वर्किंग मेमोरी. ये कॉन्शियस माइंड मेमोरी मैं बोल सकता हूँ कि ऐसा आप जब कैलकुलेशन करते हैं 24 into 3 तो जो भी आपके इंस्टेंट पे होता है 4 into 3 12 कैरी चला गया 1, तो ये सब चीज़ें एज अ कॉन्शियस माइंड का यूज़ करके आप कर रहे होते हैं. और लाइक इसमें ज़्यादा मेमोरी खर्च भी नहीं हो रही, क्योंकि आपको समझ में आ रहा होगा कि 2 नंबर को मल्टीप्लिकेशन करने में आपने ऐसा कुछ चीज़ें ऑक्यूपाई नहीं करी जो आपकी ब्रेन में आपको फीडअप करने वाली चीज़ हो. एंड एक प्री कॉन्शियस माइंड होता है द लॉन्ग टर्म मेमोरी लास्ट इंग एनी वेयर फ्रॉम अबाउट 1 hour to several years. This is vast stores of information, ideas and relationship between based on the past experience and education. While things stored here are not in conscious, they can be readily brought into the conscious mind. Okay, pre-conscious mind एक काफ़ी vast memory create करता है. ये सारे हमारे past information, past experiences, past knowledge जो भी हमने gather की है वो सारी information इस type की memory में feed होती है. Pre-conscious mind एक type से long term memory है जो कि हमने काफ़ी सालों से या फिर hours से हमें याद है and ये हमें further decision लेने में help करता है. Pre-conscious mind मीन्स वो याद रखता है
आप प्री कॉन्शियस माइंड, मतलब एक कॉन्शियस माइंड रहता है जो आपको अर्थमेटिक चीज़ों में में हेल्प करता है एंड उससे रिलेटेड चीज़ें। एक प्री कॉन्शियस माइंड होता है जो आपको बिल्कुल याददाश्त पे बेस्ड होता है, सोच रहा होता है। डिस्क्राइब करना थोड़ा सा मुश्किल ही है। आप बहुत सारे एक्सपीरियंसेस आप सोच सकते होंगे कि जो आपके पास में हुए होंगे एंड आप रिकॉल करते होंगे, तो वो सारा काम जो रिकॉलेशन का है वो प्री कॉन्शियस माइंड करता है। जस्ट बिकॉज अगर आप कभी आपके साथ कोई डैमेज या फिर हादसा अगर हुआ हो तो वो आपको याद रहता है, जिससे आप फर्दर आपका आपको फिर से वही डैमेज ना हो। लाइक आप कभी अगर किसी चीज़ से डैमेज हुए हों या फिर आपका एक्सीडेंट हुआ हो, तो एक तरीके से वो एक स्कार्स छोड़ जाता है। वो स्कार्स कुछ नहीं होता है, बस एक मेमोरी, लॉन्ग टर्म मेमोरी जो स्टोर हो जाती है ब्रेन में, जो कि आपको फिर से दोबारा, फोबिया बोल सकते हैं एक तरीके से, जैसे फोबिया हो जाता है ना लोगों को कि किसी चीज़ से वो सफ़र करके उससे डरने लग जाते हैं, तो उस टाइप से ही होता है कि वो माइंड की एक्टिविटी होती है कि वो फर्दर बॉडी को अपने दूर रखे उस डेंजर से। तो ये सारी इंफॉर्मेशन ये प्री कॉन्शियस माइंड स्टोर कर रहा हुआ होता है। एंड थर्ड इज सब कॉन्शियस माइंड। द कॉन्टेंट ऑफ दिस माइंड लेवल इज आउट ऑफ रीच ऑफ कॉन्शियस माइंड। ओके, थस द सबकॉन्शियस एक्ट इंडिपेंडेंटली ऑफ द कॉन्शियस माइंड। इट मे डिस्टॉर्ट द रिलेशन ऑफ कॉन्शियस एंड प्री कॉन्शियस थ्रू इट्स कंट्रोल ऑफ सिंबल्स एंड जनरेशन ऑफ बायस। एक तरीका कायर्स दिमाग और है होता है, लाइक सबकॉन्शियस माइंड। ये एक ही इंसान में सारे टाइप्स के माइंड होते हैं, लेकिन अलग अलग परसेंटेज में आप उसको कैटेगराइज वो देख सकते हैं। अलग अलग लोगों में अलग अलग पोर्शन इसका वो मौजूद होगा, कैरेक्टरिस्टिक प्रेजेंट होंगी। और ये सबकॉन्शियस माइंड काफ़ी कंट्रोलेबल नहीं होता है ये कॉन्शियस माइंड के। ये एज अ सर्टन एक्टिविटी कर रहा होता है एंड आपको सिर्फ पता भी नहीं चलेगा वो क्यों कर रहा होता है। लाइक अगर आप हम गलती से कोई गर्म प्लेट छू लेते हैं, तो एक इंस्टेंट रिफ्लेक्स आता है कि हटा लो, या फिर हम कभी कभार नींद में ही मच्छर काटते करते हम मच्छर को मार देते हैं बिना सोचे समझे। तो ये सारा एक एज अ सबकॉन्शियस माइंड का काम है। हाँ, एंड प्री कॉन्शियस माइंड लॉन्ग टर्म मेमोरी के लिए मान के लिए जो चीज़ आपको पहले से आपके आप ड्रॉ आउट कर पा रहे हो, जो पुराने एक्सपीरियंस जो स्टोर्ड है, वो प्री कॉन्शियस माइंड है। कॉन्शियस माइंड इन द सेंस आर्थमेटिक काम जो भी कर रहे हो, ज़्यादा मेमोरी स्टोर नहीं हो रही, वो कॉन्शियस माइंड का काम है। सब कॉन्शियस माइंड की बहुत सारी एक्टिविटी हो रही होती हैं, जैसे दिल का धड़कना टाइप। तो अब ऐसा तो नहीं है कि हम कंट्रोल कर रहे होंगे दिल कैसे धड़क रहा है, अपना ब्लड प्रेशर कंट्रोल करते हैं, बॉडी का टेम्परेचर रहता है कि बॉडी अपने आप को पसीना छोड़ने लगती है ऐसा। वो तो ये सब सबकॉन्शियस माइंड ही कर रहा होता है। ये सब सबकॉन्शियस माइंड की एक्टिविटी का काम है। हमें से इसका कॉन्शियस से कोई फर्क नहीं होता है। कॉन्शियस माइंड इन द सेंस हमें पसीना नहीं दिला सकता है एंड कॉन्शियस माइंड हमें दिल की वो नहीं कर सकता है, लेकिन सब कॉन्शियस माइंड उस हर चीज़ को रेगुलेट कर रहा होता है उसकी वर्किंग के अकॉर्डिंग। एक फ्रॉड डेवलप हिज मॉडल टू एक्सप्लेन पर्सनैलिटी टाइप एंड देयर बिहेवियर बेस्ड ऑन देयर ट्रेनिंग एक्सपीरियंसेस एंड बिलीफ अबाउट कॉग्नाइजेशन। ओके, फ्रॉड वर्क्स लीड टू द इम्पॉर्टेंट रेवल्यूशन दैट मच बिहेवियर इज ड्राइवन डायरेक्टली फ्रॉम सबकॉन्शियस माइंड। ओके, एंड दीज एक्शन कैन नॉट बी कंट्रोल्ड बाय कॉन्शियस माइंड। ओके, वन नीड टू बी क्लियर दैट फ्रेड्स लेवल ऑफ माइंड आर नॉट नेसेसरी फिजिकल लोकेशन इन द ब्रेन। दे आर अ मॉडल ऑफ ब्रेन दैट हेल्प टू एक्सप्लेन द वे द ब्रेन अपियर्स टू वर्क वेन जज ओनली बाय ऑब्जर्विंग द एक्शन ऑफ इट्स ओनर। ओके, तो फ्रॉड के मॉडल, ये फ्रॉड ने अपना मॉडल डेवलप किया बेस्ड ऑन हिज एक्सपीरियंसेस कि आपका जो भी बिहेवियर आप एक्वायर करते हैं वो आपकी पास्ट एक्सपीरियंस, ट्रेनिंग एंड बिलीफ्स के बेसिस पे होता है हर चीज़।
और एंड इस पे कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस माइंड का कॉन्शियस माइंड से कोई कनेक्शन नहीं होता है। एंड बेसिकली जो भी सबकॉन्शियस माइंड, जो भी आपका बिहेवियर्स एक्सपेक्ट आप रखे हुए हैं, वो सारे सबकॉन्शियस माइंड की ही देन है। ये एक बात ध्यान में रखनी रहती है कि जो फ्रॉड्स ने जो लेवल बनाए कॉन्शियस माइंड, प्री कॉन्शियस माइंड, सबकॉन्शियस, ये फिजिकली एग्जिस्ट नहीं करते हैं। ये सिर्फ एक क्लासिफिकेशन है लोगों को देख, मतलब देख के कि हाँ ये वाला एक्शन इस माइंड की कैटेगरी में जाता है, ये वाला एक्शन इसका माइंड की कैटेगरी में जाता है, ये सबकॉन्शियस माइंड की कैटेगरी में जाता है। इसके लिए पर्टिकुलरली एक लोकेशन नहीं है कि सबकॉन्शियस माइंड होता है दिमाग में, प्री कॉन्शियस माइंड होता है, सबकॉन्शियस माइंड होता है। जैसे हम इंसान को ऐसे डिफाइन करते कि अच्छा इसमें इतनी अच्छाई, इसमें इतनी बुराई है, वैसे ही हमने माइंड में भी डिफाइन किया है कि इस तरीके, जिस तरीके से वो वर्क करता है, उस तरीके से, इस तरीके से उसके पार्ट्स किए जा सकते हैं एट अ टाइम। ब्रेन डोमिनेंस थ्योरी, नोबेल प्राइज विनर रॉजर्स पेरी स्टडी द रिलेशनशिप बिटवीन ब्रेन राइट एंड लेफ्ट हेमिस्फीयर। फोकस कर लेता हूँ। नोबेल प्राइज विनर रॉजर्स पेरी स्टडी द रिलेशनशिप बिटवीन द ब्रेन्स राइट एंड लेफ्ट हेमिस्फीयर। ओके, ही फाउंड दैट द लेफ्ट साइड ऑफ ब्रेन टेंड्स टू फंक्शन बाय प्रोसेसिंग इंफॉर्मेशन इन एनालिटिकल, ओके, इन एनालिटिकल, रेशनल, लॉजिकल एंड सीक्वेंशियल वे। द राइट हाफ द ब्रेन टेंड्स टू फंक्शन बाय रिकॉग्नाइजिंग रिलेशनशिप्स, इंटीग्रेटिंग एंड सिंथेसाइजिंग इंफॉर्मेशन एंड अराइविंग एट इंट्यूटिव इंसाइट्स। ओके, थिंकिंग एंड यूटिलाइज द लेफ्ट हेमिस्फीयर ऑफ द ब्रेन इज कॉल्ड क्रिटिकल एंड ओवरजेंट थिंकिंग। थिंकिंग दैट यूटिलाइज द लेफ्ट हेमिस्फीयर ऑफ द ब्रेन इज कॉल्ड क्रिटिकल एंड कन्वर्जेंट थिंकिंग। ओके, फोकस थिंकिंग एंड क्रिटिकल थिंकिंग। अदर टर्म्स ऑफ फॉर लेफ्ट ब्रेन थिंकिंग आर एनालिटिकल और वर्टिकल थिंकिंग। ओके, इट इज़ जनरली एसोसिएटेड विद पर्सन्स एजुकेशन इन टेक्निकल डिसिप्लिन्स। ओके, तो एक एक लाइन, एक एक पैरा के एक्सप्लेन कर देते हैं कि एक साइंटिस्ट था लॉगस पेरी, उसने स्टडी किया कि लेफ्ट ब्रेन एंड राइट ब्रेन का अलग अलग फंक्शन होता है। लेफ्ट ब्रेन जनरली रिस्पॉन्सिबल होता है एनालिटिकल, रेशनल, लॉजिकल और सीक्वेंशियल वे, समथिंग लाइक जैसे आप साइकिल चलाते हो, है ना, तो वो कैसे क्या चला रहे हो वो लेफ्ट ब्रेन का काम है, या फिर आप न्यूमेरिकल्स करते हो, है ना, तो दो चीज़ लगती है, लॉजिकल एबिलिटी, आपकी एनालिटिकल एबिलिटी, लॉजिकल, अर्थमेटिक एंड मेमोरी। आप लाइक कोई न्यूमेरिकल करते हो तो एक फार्मूला रिकॉग्नाइज करना रहता है, तो वो आपके मेमोरी सेक्शन से वो फार्मूला आपको रिकॉल होता है। आप उसमें कुछ सिचुएशंस बनी हुई रहती हैं, उससे कोई सोल्यूशन ड्रा आउट करना रहता है, तो जो सोल्यूशन का फ्रेमवर्क है वो आपका लॉजिकल पार्ट कर रहा होता है, एंड जो आपके जो कैलकुलेशंस वगैरह होते हैं वो अर्थमेटिक पार्ट कर रहा होता है ब्रेन का। ये सेम मॉडल टाइप्स है कि जैसे CPU में होता है ना लॉजिकल, अर्थमेटिक एंड मेमोरी यूनिट, वैसे ही आपका ब्रेन में भी है इस टाइप्स के यूनिट। तो ये जो आप न्यूमेरिकल करते टाइम जो अर्थमेटिक काम करते हो, है ना, एंड जो मेमोरी यूज़ किया रहता है, जो सिक्वेंशियल वे फॉलो करते हो, अर्थमेटिक वे, एंड मैं बोलूँगा सिर्फ आप उसको मेमोरी पार्ट जो भी यूज़ करते हो और अर्थमेटिक जो भी ऑपरेशन जो करते हो, मल्टीप्लिकेशन सबट्रैक्शन, ये सारे आपका लेफ्ट ब्रेन परफॉर्म कर रहा होता है अकॉर्डिंग टू रॉजर्स पेरी। द राइट हाफ द ब्रेन टेंड्स टू फंक्शन बाय रिकॉग्नाइजेशन रिलेशनशिप इंटीग्रेटिंग एंड सिंथेसाइजिंग इंफॉर्मेशन एंड ड्राइविंग एट इंटेंशुअल इंसाइट। राइट हाफ क्या कर रहा होता है, ये एक तरीके से हम न्यूमेरिकल से करते टाइम एक दूसरे से रिलेशन हम सोचने की कोशिश कर रहे होते हैं,
है ना। और जब हमें रिलेशन पता चल गया होता है तो हम उसको साथ में लाने की कोशिश करते हैं वो डाटा को जो भी क्वेश्चंस पे गिवन है, और उससे इंफॉर्मेशन सिंथेसाइज करने की कोशिश करते हैं जो कि हमें ज़रूरी है और सोल्यूशन तक पहुंचने में ज़रूरी है। मेनली ये काम लॉजिकल पार्ट का होता है ब्रेन का, जो लॉजिक हम यूज़ कर रहे होते हैं वो लॉजिक कहाँ से आ रहा होता है, तो वो बोल सकते हैं कि ऐसा लेफ्ट ब्रेन सोच रहा होता है। ओके, तो ये सारे लेफ्ट ब्रेन के काम थे। एंड उसको नाम भी अलग अलग तरीके से दिया गया है, एनालिटिकल एंड वर्टिकल थिंकिंग। ये बेसिकली जो भी लेफ्ट ब्रेन जो भी कर रहा होता है वो डिपेंड करती है पर्सन के एजुकेशन पर, उसने कितना नॉलेज एक्वायर किया है पास्ट में, एंड जो भी उसको सिखाया गया है वो मेनली इस पे डिपेंड करती है। थिंकिंग दैट यूटिलाइजेस द राइट हेमिस्फीयर ऑफ ब्रेन इज क्रिएटिविटी एंड डाइवर्जेंट थिंकिंग। अच्छा एक मिनट, लेफ्ट ब्रेन को आप हम कन्वर्जेंट थिंकिंग बोलते हैं, फोकस्ड बोलते हैं कि श्योर है, ज़्यादा हम एक्सपेक्ट पे ध्यान नहीं देते उस चीज़ में, उस टाइप की थिंकिंग, ये काम लेफ्ट ब्रेन का होता है। इन थिंकिंग दैट यूटिलाइज द राइट हेमिस्फीयर ऑफ ब्रेन इज कॉल्ड क्रिएटिव और डाइवर्जेंट थिंकिंग। अदर टर्म्स फॉर राइट ब्रेन थिंकिंग आर एसोसिएटिव और लेटरल थिंकिंग। इट इज़ फाउंड मोस्ट ऑफन विद पर्सन्स एजुकेशन इन आर्ट्स, एजुकेटेड इन आर्ट्स और सोशल साइंस। ओके, सेकेंड होता है एक डाइवर्जेंट थिंकिंग। डाइवर्जेंट मतलब चीज़ों को ब्रॉड तरीके से, एक चीज़ होता है कि बहुत ही क्रिटिकल एनालिसिस किया जाता है चीज़ों का, और एक होता है एनालिसिस बहुत ही ब्रॉडर। तो क्रिटिकल एनालिसिस जो पार्ट ब्रेन का करता है वो लेफ्ट ब्रेन का काम होता है, एंड डाइवर्जेंट एनालिसिस मीन्स ब्रॉडर एस्पेक्ट में चीज़ों को देखना, ये राइट ब्रेन कर रहा होता है। हाँ, राइट हेमिस्फीयर ब्रेन का। दिस फाउंड मोस्ट इंपॉर्टेंट विद द पर्सन एजुकेशन एंड आर्ट्स ऑफ सोशल साइंस। लाइक ये जनरली सोशल साइंस के लोग और आर्ट्स के लोगों पे पास इस टाइप्स के दिमाग होते हैं, क्योंकि वो उनको ज़रूरत होती है मेनली, तो उनका डेवलप वैसे हुआ होता है। देखते थे फंक्शंस क्या क्या हैं लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन अकॉर्डिंग टू रॉगस पेरी। हमने फ्रॉड मॉडल्स भी पढ़ चुका है, रॉगस पेरी भी मतलब चुका है। लेफ्ट ब्रेन इज लाइक रिस्पॉन्स वेल टू वर्बल इंस्ट्रक्शन। जो हम वर्बली हम सुनते हैं, जैसे लाइक टीचर्स, हम कभी कभार टीचर्स लेक्चर्स जो देते हैं, जो जितना ज़्यादा अच्छे से समझ पाता है उन लेक्चर्स को, वो उसका लेफ्ट ब्रेन काफ़ी अच्छा होगा। लाइक्स टू लर्न इन स्टेप बाय स्टेप फॉर्मेट। ओ, जिनका लेफ्ट ब्रेन ज़्यादा अच्छा होता है, लेफ्ट ब्रेन को अच्छा लगता है कि स्टेप बाय स्टेप करके, ये एज अ टीम है राइट ब्रेन एंड लेफ्ट ब्रेन, ये वर्बल इंस्ट्रक्शन को काफ़ी अच्छे तरीके से समझ पाता है लेफ्ट ब्रेन, एंड स्टेप बाय स्टेप उसको चीज़ों को करना अच्छा लगता है। ये प्रेफर्स राइटिंग इन द सेंस, वो लिखना अच्छा लगता है। ओके, इस प्लान्ड एंड स्ट्रक्चर्ड, एक तरीके से पूरे तरीके से प्लान्ड एंड स्ट्रक्चर्स बनाने में उसको अच्छा लगता है, स्ट्रक्चर्स। डज वेल ऑन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ओके, ये अच्छा है कि मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में काफ़ी बढ़िया परफॉर्म कर लेता है। एनालिटिक्स होता है, एनालिटिकल्स स्किल्स, एनालिटिक्स मीन्स वही एथमेटिक्स टाइप। रिकॉल्स पीपल्स नेम, तो ये तो मैं काफ़ी वीक हूँ इस चीज़ में, मैं नाम कभी याद नहीं होता मेरे को, मे बी लोगों का, तो मेरा लेफ्ट ब्रेन में भी थोड़ा कमज़ोर होगा। मेरी मल्टीप्लिकेशन डिवीजन एबिलिटी भी काफ़ी वीक है इस तरीके से, तो ये जो बोल रहे हैं वो तो सही है, एनालिटिकल ब्रेन मेरा वीक है। मतलब डज वेल ऑन मल्टीपल चॉइस टेस्ट्स, ऐसा नहीं है वैसे, मैं मल्टीपल चॉइस में ठीक ठाक परफॉर्म कर लेता हूँ। इस प्लान्ड एंड स्ट्रक्चर्ड, हाँ मैं प्लानिंग एंड स्ट्रक्चर भी अच्छे से करता हूँ, लेकिन ये कुछ और बोलना चाह रहे हैं इस मामले में,
प्रेफर्स राइटिंग, हाँ मैं लिखना प्रेफर करता हूँ चीज़ों को, लाइक्स टू लर्न इन स्टेप बाई स्टेप फॉर्मेट, सही बात है मैं ये भी करता हूँ, रिस्पॉन्ड वेल टू वर्बल इंस्ट्रक्शंस, नहीं मैं ये नहीं करता हूँ, मुझे लिखना ज़्यादा पसंद है, मतलब लिख के दिखाना ज़्यादा पसंद है। राइट ब्रेन का क्या क्या काम होते हैं इनके हिसाब से रिस्पॉन्ड करने, देखा रिस्पॉन्स वॉल टू डेमोस्ट्रेटेड इंस्ट्रक्शन, मुझे अच्छा लगता है कि चीज़ों को करके दिखाना चाहिए, एरोप्लेन्स में लाइफ जैकेट के लिए एक डेमोस्ट्रेशन करने वाले वो नहीं आते, तो वो अच्छा लगता है वो देखना कि हाँ वो क्या कर रहे हैं, वो कैसे कर रहे हैं लाइक, लेकिन फिर अगर वो अगर डेमोस्ट्रेट नहीं करते, वर्बली बोलते कि आपके यहाँ पर इसमें होल है, इसमें हवा भर दीजिए वगैरह वगैरह, तो वो पसंद नहीं आता है मेनली। बट लाइट ब्रेन को डेमोस्ट्रेट करके दिखाना ज़्यादा अच्छा होता है। लाइक्स टू लर्न ग्रेजुअल कॉन्सेप्ट एंड देन स्पेसिफाइज, ओके ये ब्रेन सिर्फ बेसिक्स में भी मान सकते हैं, इसके पास मेमोरी कम होती है, तो बेसिक्स जनरल कॉन्सेप्ट पढ़ना ज़्यादा पसंद करता है, और इसको स्पेसिफाई अपने आप ही कर देता है, मतलब एक जनरल कॉन्सेप्ट आप थ्योरी दे दो एंड ये अलग अलग फील्ड में अपने आप इसको अप्लाई कर लेगा। प्रेफर्स ओपन एंडेड क्वेश्चंस, ओपन एंडेड क्वेश्चंस मींस काफ़ी क्वेश्चनेबल माइंड होता है, हर चीज़ को क्वेश्चंस करता है राइट ब्रेन, जिनका स्ट्रांग होता है हर चीज़ में क्वेश्चंस होते हैं, क्वेश्चंस की लाइन लगाता जाता है एक के बाद एक, जब तक वो अपने सेटिस्फैक्ट्री डाउट्स क्लियर ना हो जाए उसके। रिस्पॉन्स टू टोन ऑफ वॉइस, ओके ये मेरे में काफ़ी है, मेरे को लोगों की टोन सुन के आइडिया मिलता है कि वो क्या है क्या नहीं, मीन्स काफ़ी सेंसिटिव हूँ लोग रूट टोन एंड उस चीज़ के, मतलब बात सभी सेम चीज़ बोली गई हो लेकिन अलग टोन्स में बोली गई हो, तो वो मैं अलग तरीके से रिसीव कर रहा होता हूँ। काफ़ी इम्पल्सिव, आई डोंट नो व्हाट टाइप इम्पल्सिव इम्पल्सिव ब्रेन मतलब क्या होता है, लेकिन इम्पल्सिव मीन्स सडन होता है या फिर कुछ होता है कि सडन डिसीजन मेकिंग वाला होता है, और है ना रिकॉल्स पीपल फेसेस, सही बात है, प्यारे से लोग याद रखते हैं, एंड होलिस्टिक और ग्लोबल, होलिस्टिक एंड ग्लोबल मीन्स डोंट नो यार होलिस्टिक एंड ग्लोबल क्या होता है, ग्लोबल तो वही है कि मतलब वर्ल्ड वाइड है, तो ऐसे ब्रेन ज़्यादा के लोगों के पास हो सकते हैं, बट ये इसका इंटरप्रिटेशन मेरे पास सही नहीं है, होलिस्टिक एंड ग्लोबल क्या है, तो ये लेफ्ट ब्रेन के पार्ट, ये राइट ब्रेन के पार्ट, इसको लिख लेते हैं या फिर रुक जाइए एक पैराग्राफ और है। द ब्रेन डोमिनेंस मॉडल ऑफ थिंकिंग सीम्स टू फॉल शॉर्ट ऑफ गिविंग कॉन्क्रीट स्टेप दैट वन कैन फॉलो टू थिंक अप क्रिएटिव आइडियाज व्हेन इट इज़ नीडेड, ओके तो ये मतलब ब्रेन की जो एनालिसिस की जाती है, ये हम इससे सीख सकते हैं कि क्रिएटिव आइडियाज़ कैसे ला सकते हैं जब हम ये ज़रूरत है। हाउएवर वी स्टडी एंड प्रैक्टिस देयर इज़ नो रीज़न दैट यू कैन नॉट बिकम फेशियल विद यूजिंग बोथ साइड ऑफ योर ब्रेन, ओके ये ऐसा नहीं है कि लेफ्ट ब्रेन एंड राइट ब्रेन मतलब एक के पास लेफ्ट ब्रेन वर्क करता है एक का राइट ब्रेन करता है, ये डिपेंड करता है कौन सा ब्रेन स्ट्रांग हो, लेफ्ट ब्रेन ज़्यादा स्ट्रांग हो या फिर राइट ब्रेन ज़्यादा स्ट्रांग हो। मेनली क्या होता है, हम छोटे से बड़े ग्रो होते हुए एक ब्रेन को ही ज़्यादा फोर्स कर लिए होते हैं डेवलप कराने के, लाइक अगर हमारी लॉजिकल स्किल्स काफ़ी अच्छी है तो हम चीज़ों को समझ ले रहे होते हैं, उनको याद नहीं रख रहे होते हैं, और जिन लोगों की लॉजिकल स्किल ख़राब होती है वो चीज़ों को मैम याद रख लेते हैं, याद रखने की कोशिश करते हैं। लाइक दो तरीका होता है, या तो फार्मूला को एक इंसान लॉजिकली उस चीज़ को याद रखे, एक होता है रट के याद रखे, तो लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन जनरली उसको लॉजिकली याद रखना ज़्यादा पसंद करता है, मतलब एक लॉजिक कर सकते हैं लाइक अगर ये होगा तो अगर लेफ्ट ब्रेन का ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यूज़र होगा तो वो ग्लूकोज होता है एक उसमें डेक्सट्रोस डी
एंड लेबर्टोस, अरे नाम भूल गया हूँ मैं वैसे, तो डी शुगर एंड एल शुगर होता है, जैसे डी ग्लूकोज एंड एल ग्लूकोज होता है। तो मार्केट में कौन सा ग्लूकोज मिल रहा होता है, तो कहीं क्वेश्चन आया कि कौन सा ग्लूकोज मिल रहा होगा, मिलता है, तो वो बीटा डुको एक नाम आता है ग्लूकॉन डी से। तो राइट साइड ऑफ ब्रेन का जो स्ट्रॉन्ग यूज़र होगा वो उसको ग्लूकॉन डी से याद रखेगा कि लास्ट में डी आता है तो डेक्सट्रोज शुगर हो, डी ग्लूकोज होता होगा, मतलब डी शेप, मतलब वो क्लॉकवाइज रोटेशन, एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन को डेक्सट्रो रोटेटरी लीवर रोटेटरी बोलते हैं उसको, वो वाला ग्लूकोज है ये। एंड जो लेफ्ट ब्रेन का स्ट्रॉन्ग यूज़र होगा वो डायरेक्टली इसको ऐसे ही रखेगा कि मार्केट में हम डी ग्लूकोज यूज़ होता है, तो ये डिफरेंस आता है दोनों की थिंकिंग में। तो उसी चीज़ को एनालिसिस किया गया कि लोग का थिंकिंग प्रोसीजर क्या होता है और वो कैसे अपने उसको बढ़ा सकते हैं। और ये ज़रूरी बात नहीं है कि एक का स्ट्रांग हो, एक लेफ्ट साइड वीक हो तो राइट साइड स्ट्रांग हो, वो आपकी प्रैक्टिस का डिपेंड करता है कि आपने किस पे कितना प्रेशर दिया है। एंड जनरली ऐसा होता है कि बैलेंस नहीं हो पाते हैं, लेकिन जिसका बैलेंस हो जाए तो वो काफ़ी आगे जा सकता है। दिस मॉडल ऑल्सो प्रोवाइड सपोर्ट फॉर हैविंग टीम मेम्बर्स विद डाइवर्स थिंकिंग स्टाइल। दिस मॉडल ऑल्सो प्रोवाइड्स सपोर्ट फॉर हैविंग अ टीम ऑफ मेम्बर्स विद डाइवर्स थिंकिंग स्टाइल्स वर्किंग ऑन प्रॉब्लम रिक्वायरिंग क्रिएटिविटी एंड इन्वेंशंस। मतलब एक तरीके से मॉडल सपोर्ट करेगा कि कितनी इंटीग्रिटी बना सकते हैं टीम मेंबर्स में, और एक तरीके से कितनी तरह की सोच आ सकती है एक इंसान में। तो ये थोड़ा अच्छा है ब्रेन के ऊपर, तो मैं लिख सकता हूँ फ्रॉड मॉडल। नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, क्वेश्चन तो कभी नहीं आने वाला। ऑफ माइंड्स लेवल, मैं सिर्फ ज़्यादा नहीं लिखने वाला है इसमें, सिर्फ डायरेक्टली क्या है क्या नहीं है। कॉन्शियस माइंड होता है, नाम से पता चल जाता है। प्री कॉन्शियस माइंड को भी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, आप कभी आप भूल नहीं सकते माइंड, प्री कॉन्शियस माइंड एंड सब कॉन्शियस माइंड। तो कॉन्शियस माइंड जनरली आपकी, मान के चलिए, अर्थमेटिक एबिलिटी, न्यूमेरिकल सॉल्विंग टाइम, अर्थमेटिक्स में हेल्प कर रहा होता है। ये पास्ट एक्सपीरियंस स्टोरेज टाइप्स लिख सकते हैं। एंड सम कॉन्शियस माइंड इन द सेंस रिफ्लेक्सेस को इंडिकेट कर रहा होता है, कंट्रोल कर रहा होता है। एंड एक और आती है ब्रेन डोमिनेंस थ्योरी, ये ब्रेन को एज अ लेफ्ट ब्रेन एंड राइट ब्रेन तरीके से चूज कर रही होती है। तो डायरेक्टली पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं है, इन्होंने जो बनाया है वही लिख लेता हूँ। लाइक लेफ्ट ब्रेन का क्या क्या काम होता है, लेफ्ट ब्रेन एंड राइट ब्रेन, रिस्पॉन्स वेल टू वर्बल इंस्ट्रक्शन, रिस्पॉन्स वेल टू वर्बल इंस्ट्रक्शंस पहला, एंड ये रिस्पॉन्स वेल टू डेमोन्स्ट्रेटेड इंस्ट्रक्शन, वेल टू डेमोन्स्ट्रेटेड इंस्ट्रक्शन, डेमोन्स्ट्रेटेड instructions and step by step learning process में believe करता है, step by step learning and ये होता है कि general concept learning पे विश्वास रखता है, general concepts को learning पे विश्वास रखते हैं।
प्रेफर्स राइटिंग, ओके, जो चीज़ वो इंफॉर्मेशन कर दें उनको लिखना पसंद करते हैं, एंड ये उस पर क्वेश्चंस लगाना पसंद करते हैं, ओपन एंडेड क्वेश्चंस, ओपन एंडेड क्वेश्चंस, ओके, प्लान्ड एंड स्ट्रक्चर्ड होते हैं, लेफ्ट ब्रेन प्लान्ड एंड स्ट्रक्चर्ड होता है, एंड ये राइट ब्रेन के बारे में को भी है कि रिस्पॉन्स टू टोन ऑफ वॉइस, टोन ऑफ वॉइस के वॉइस की क्या टोन है, सेंसिटिव होता है, ये अलग बात है। लेफ्ट ब्रेन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर जाता है, जनरलाइज नहीं है, मैं नहीं लिखूँगा। ये लिखा था रिकॉल्स पीपल फेस, नेम एंड रिकॉल्स पीपल फेस, रिकॉल्स पीपल फेसेस।